बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज ओडिशा रे हाड़भंगा शीत अनेक जिले में कोल्ड वेव अलर्ट सेपटे भय बढ़ाऊँ लघुचाप पानी पारे प्रबल वर्षा तेबे दिने दुई दिन पर बदल पाग पुणी हेब राज्य में प्रबल वर्षा पर बढ़ शीत एमती किसी आकलन कर भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी तेबे जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछोंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजि रखतांतो तेबे ओडिसा रे हाड़भंगा शीत कलबल करूची प्रचंड ठंडा थरुची उपकूलू उत्पात अनेक जिले में कोल्ड वेव अलर्ट राज्य में प्रबल शीतर लहरी जारी रही अनेक स्थान में पारद बहुत तलक खसी शीतपाई भारतीय पाणीपाग विभाग अनेक जिला लगी सतर्कता सूचना जारी कर राजधानी भुवनेश्वर में असह्य ठंडा सकाल 5:30 10 डिग्री छुईला राजधानी पारद आज राजधानी तापमात्रा 10.2 डिग्री रेकर्ड होची गत 4 दिन तुलन में राजधानी आज सबुठ कम तापमात्रा रेकर्ड होची मयूरभंज जिलार शिमिलपाल अभयारण्य में तापमात्रा 0 डिग्री को खसी जहाँ राज्यर सबुठारु कम सेहीपरि झारसुगुड़ा में आज 6.2 डिग्री तापमात्रा रही बेले राजधानी भुवनेश्वर में पारद 10.2 डिग्री सेल्सियस को खसी जगतसिंहपुर कटक बालेश्वर खोर्धा अनुगुल केन्दुझर ढेंकानाल सुंदरगढ़ कलाहांडी कंधमाल सोनपुर नवरंगपुर और कोरापुट भली जिले में शीत लहरी अधिक अनुभूत होउछि शीत सांग को घन कुहुड़ी कलबल करुचे नयगढ़ बौद्ध कटक पश्चिम ओडिशा रे प्रबल कुहुड़ी जो गाड़ी चलाचल में समस्या देखा आगामी किछि दिन पर अनेक स्थान में येलो वार्निंग जारी कर जनवरी मध्यभाग पूर्व शीत कमिबार संभावना नहीं एपटे समग्र राज्य में शीत लहरी झारसुगुड़ा पारद 5 को खसला असह्य शीत थरुची ओडिशा प्रबल जाड़ सांग को पवन जनजीवन को अस्तव्यस्त कर झारसुगुड़ा 5 डिग्री छुईला पारद सकाल 5:30 सुधा तापमात्रा 5.6 डिग्री रेकर्ड कर राजधानी में बाघुआ जाड़ पारद 11.6 डिग्री छुईचे 24 सहर में तापमात्रा 10 डिग्री तले रेकर्ड होचे सेपटे 2 सप्ताह जाए प्रबल ठंडा अनुभूत होब एने पूर्वानुमान कर भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र उत्तर अभ्यंतरण और दक्षिण अभ्यंतरण ओडिशार अधिकांश स्थान में तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 5 ରୁ 6 डिग्री तले रही दक्षिण उपकूल ओडिशा रे तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 2 ରୁ 3 डिग्री कम रही किछि स्थान में शीत लहरी नहीं चेतावनी जारी होइछे एने जारी करिछि पाणीपाग विभाग आज शीत लहरी 11 जिला झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ जगतसिंहपुर कटक खोर्धा बालेश्वर पुरी अनुगुल ढेंकानाल कलाहांडी कंधमाल और नवरंगपुर जिला को येलो वार्निंग जारी होइछे तेज 12 ରୁ पुणी बढ़ कुहुड़ी 14 तारिख पर्यंत कुहुड़ी सहित किसी स्थान में घन कुहुड़ी दृश्यमान हो पारे आउपटे जाड़ भितर बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप भय बढ़ाऊँ राज्य में पुणी हो पारे वर्षा पर पुणी बढ़ शीत एने पूर्वानुमान कर भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी।